तभी उसे पीछे से उसकी बेटी स्नेहा की आवाज आती है। माँ, माँ, मुझे बचाओ, ये मुझे अपने साथ ले जाएगी माँ। सीमा उस आवाज को सुनकर भ्रमित हो जाती है और अघोरी बाबा की कही हुई बातें भूल जाती है और उसे दोबारा से वही आवाज सुनाई देती है। माँ, माँ, प्लीज मुझे अपने साथ ले जाओ, ये मुझे अपने साथ ले जाएगी माँ। सीमा उस आवाज को सुनकर मानो जैसे सम्मोहित हो जाती है और पीछे मुड़कर देख लेती है। आगे की कहानी देखने के लिए हमारे चैनल पर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।